दो ऐसी कारें जिन्हें आप खरीदने के बाद बेचने की कभी सोच भी नहीं सकते हो, क्योंकि ये कारें हमेशा आपका भौकाल टाइट रखती हैं। तो नंबर 2 पर आती है महिंद्रा स्कॉर्पियो, जिसका दबदबा हर क्षेत्र में है, चाहे वो नेता नगरी हो या फिर दबंगई। ये कार जब मैदान में उतरती है तो खलबली मचा देती है। नंबर 1 पर आने वाली कार का नाम जानने से पहले वीडियो को जल्दी से लाइक करके प्यार से चैनल को सब्सक्राइब कर दो और कॉमेंट में अपनी फेवरेट कार का नाम लिख दो। तो नंबर 1 पर आती है खतरों की खिलाड़ी महिंद्रा थार, जिसका जलवा ऑफ रोडिंग के फील्ड में हमेशा से चला आ रहा है। ये जब मैदान में कदम रखती है तो अपना भौकाल टाइट कर देती है। ये थार नहीं, हाहाकार है।